Hi everyone, welcome back to my channel and you are watching गुरुकुल इंग्लिश क्लासेस. इट्स योर शिखादी और आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ क्लास 9th का चैप्टर 6 माई चाइल्डहुड. ये चैप्टर है एपीजे अब्दुल कलाम, हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जो कि साइंटिस्ट भी थे, और उनके बचपन की यादें हैं जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे. डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी ने अपनी ऑटोबायोग्राफी, अपनी आत्मकथा लिखी थी जिसका नाम था विंग्स ऑफ फायर, अग्नि की उड़ान. और इस बुक से ये चैप्टर लिया गया है. तो आइए पढ़ते हैं और जानते हैं एपीजे अब्दुल कलाम के बचपन के बारे में. जब भी हम बात करते हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की, तो हमारे सामने पिक्चर आता है मिसाइल मैन. मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी, whose projects in space, defense and nuclear technology guided India into the 21st century, became our 11th president in 2002. इस चैप्टर में उन्होंने अपने बचपन की बातें बताई हैं. यहाँ पर ये पूरा चैप्टर आई से स्टार्ट है. आई मीन्स एपीजे अब्दुल कलाम अपने आप को बता रहे हैं, अपने आप को इंडिकेट कर रहे हैं. तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होइएगा और मैं लाइन टू लाइन पढ़ाने वाली हूँ, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा. आइए स्टार्ट करते हैं. आई वॉज बोर्न इन टू अ मिडिल क्लास तमिल फैमिली इन द आइलैंड टाउन ऑफ रामेश्वरम. एपीजे अब्दुल कलाम जी कहते हैं कि मेरा जन्म रामेश्वरम, मद्रास स्टेट के रामेश्वरम में एक तमिल परिवार में मिडिल क्लास फैमिली में हुआ था. माई फादर जैनुल अब्दीन हैड नाइदर मच फॉर्मल एजुकेशन. उनकी कोई स्थायी शिक्षा दीक्षा नहीं हुई थी, नॉर मच वेल्थ, नहीं उनके पास बहुत ज़्यादा धन था. डिस्पाइट दिस डिसएडवांटेजेस, ये लाभ उन्हें प्राप्त नहीं हुए थे, बट ही पजेस्ड ग्रेट इनेट विजडम एंड अ ट्रू जनरसिटी ऑफ स्पिरिट. मगर उनके अंदर एक बुद्धिमत्ता, एक उदारता का भाव था जो उनकी आत्मा में था. He had an ideal helpmate in my mother, आशी अम्मा. उनके पास एक आदर्श साथी था और वो थी मेरी माँ आशी अम्मा. I do not recall the exact number of people she fed every day. अब आगे बता रहे हैं कि मुझे नहीं याद कि वास्तव में प्रतिदिन वो कितने लोगों को भोजन कराती थीं आशी अम्मा जी. बट आई एम क्वाइट सर्टेन, लेकिन मैं इस बात के लिए निश्चित था, दैट फार मोर आउटसाइडर्स एट विद अस देन ऑल द मेंबर्स ऑफ आवर ओन फैमिली पुट टुगेदर. हमारे परिवार में जितने मेंबर्स थे उनसे ज़्यादा आउटसाइडर्स हमारे साथ खाना खाया करते थे. ऐसा उनके परिवार का रिवाज था. आई वॉज वन ऑफ मेनी चिल्ड्रन, मैं कई बच्चों में से एक था. अ शॉर्ट बॉय विद रादर अनडिस्टिंग्विश्ड लुक्स, मेरा रूप रंग बहुत अच्छा नहीं था. बॉर्न टू टॉल एंड हैंडसम पेरेंट्स, मेरा जन्म एक लंबे और हैंडसम पेरेंट्स के घर में हुआ था. वी लिव्ड इन आवर एंसेस्ट्रल हाउस, हम अपने पूर्वजों के घर में रहा करते थे, विच वॉज बिल्ट इन द मिडिल ऑफ द 19th सेंचुरी, जो 19वीं शताब्दी के मध्य में बनाया गया था. इट वॉज अ फेयरली लार्ज पक्का हाउस, एक बड़ा सा बढ़िया सा पक्का घर बना हुआ था, मेड ऑफ लाइम स्टोन्स एंड ब्रिक, ऑन द मॉस्क्यू स्ट्रीट इन रामेश्वरम. रामेश्वरम की मस्जिद वाली गली में हमारा घर था. माई ऑस्टर फादर यूज टू अवॉइड ऑल इन इसेंशियल कम्फर्ट्स एंड लग्जरीज. इनके पूर्वज बहुत ज़्यादा सुविधाओं पर और विलासिता पर ध्यान नहीं देते थे, उनको अवॉइड करते थे. However, all necessities were provided for, लेकिन सारी आवश्यक चीज़ें हमें उपलब्ध कराई जाती थी, जिनमें थे फूड, मेडिसिन और क्लोथ्स, यानी कि भोजन, दवाइयाँ और कपड़े. इनफैक्ट वास्तव में आई वुड से माइन वॉज अ वेरी सिक्योर चाइल्डहुड, बोथ मटेरियली एंड इमोशनली. भावनात्मक रूप से, आर्थिक रूप से इनका बचपन बहुत अच्छा था. सेकेंड वर्ल्ड वॉर ब्रोक आउट इन 1939, 1939 में जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ. व्हेन आई वॉज 8 years old, उस समय एपीजे अब्दुल कलाम जी की उम्र 8 वर्ष थी. फॉर रीजन्स आई हैव नेवर बीन एबल टू अंडरस्टैंड, मैं समझ नहीं पाया. अ सडन डिमांड फॉर टैमरिंड सीड्स इरप्टेड इन द मार्केट. बाजार में इमली के बीज की डिमांड बढ़ गई थी. आई यूज टू कलेक्ट द सीड्स, मैंने भी बीज इकट्ठा करने शुरू किए. एंड सेल देम टू अ प्रोविजन शॉप ऑन मॉस्क्यू स्ट्रीट, और मस्जिद वाली गली की एक किराना की दुकान में मैंने उनको बेचा. अ डेज कलेक्शन वुड फेच मी द प्रिंसली सम ऑफ 1 आना, एक दिन में मुझे 1 आना मिला. माई ब्रदर इन लॉ जलालुद्दीन वुड टेल मी स्टोरीज अबाउट द वॉर, मेरे जीजा जी जलालुद्दीन मुझे युद्ध की कहानियाँ सुनाया करते थे, विच आई वुड लेटर अटेम्प्ट टू ट्रेस इन द हेडलाइंस इन दिनमणि. दिनमणि उस समय का पेपर था, उसकी हेडलाइंस में भी इन्होंने इसको देखा था. अवर एरिया बीइंग आइसोलेटेड वॉज कम्प्लीटली अनअफेक्टेड बाय द वॉर, हमारा एरिया निर्जन स्थान पे पड़ता था, इसलिए पूरी तरीके से युद्ध से बचा हुआ था. बट सून इंडिया वॉज फोर्स टू ज्वाइन द एलिट फोर्सेज एंड समथिंग लाइक अ स्टेट ऑफ इमरजेंसी वॉज डिक्लेयर्ड. यही वो समय था जब भारत में पहली बार इमरजेंसी की घोषणा की गई थी.
द फर्स्ट कैजुअलिटी केम इन द फॉर्म ऑफ द सस्पेंशन ऑफ द ट्रेन हाल्ट एट रामेश्वरम स्टेशन। और सबसे पहली जो बात हुई, सबसे पहली दुर्घटना हुई, या फिर कह सकते हैं कि उस टाइम की जो कैजुअलिटी थी वो ये थी कि रामेश्वरम के स्टेशन पर ट्रेन का रुकना बंद कर दिया गया। बड़ी बात थी। द न्यूज़ पेपर्स नाउ हैड टू बी बंडल्ड एंड थ्रोन आउट फ्रॉम द मूविंग ट्रेन ऑन द रामेश्वरम रोड बिटवीन रामेश्वरम एंड धनुषकोडी। तो रामेश्वरम और धनुषकोडी के बीच से मूविंग ट्रेन से बंडल फेंका जाता था न्यूज़पेपर्स का। दैट फोर्स्ड माई कज़न शमसुद्दीन हु डिस्ट्रीब्यूटेड न्यूज़पेपर्स इन रामेश्वरम, जिसकी वजह से हमारे चचेरे भाई शमसुद्दीन जो रामेश्वरम में न्यूज़पेपर का बांटने का काम करते थे, टू लुक फॉर अ हेल्पिंग हैंड टू कैच द बंडल्स। उनको ज़रूरत थी एक ऐसे हाथ की, एक ऐसी मदद की जो बंडल कैच कर सके। एंड एज नेचुरली आई फिल द स्लॉट। स्वाभाविक था कि मैं उस स्थान को पूरा कर रहा था, भर रहा था। शमसुद्दीन हेल्प मी अर्न माई फर्स्ट वेजेस। शमसुद्दीन ने मुझे मेरी पहली मजदूरी कमाने में मेरी मदद की। हाफ अ सेंचुरी लेटर आई कैन स्टिल फील द सर्ज ऑफ प्राइड इन अर्निंग माई ओन मनी फॉर द फर्स्ट टाइम। और पहली बार पैसा कमाने का जो गर्व था वो मैं आज भी महसूस करता हूँ। एवरी चाइल्ड इज़ बॉर्न विद सम इनहेरिटेड कैरेक्टरिस्टिक्स। प्रत्येक बच्चे का जन्म कुछ विरासत के गुणों के साथ होता है इनटू अ स्पेसिफिक सोशियो इकोनॉमिक एंड इमोशनल इन्वायरमेंट, और वह एक विशेष सामाजिक, आर्थिक और भावनात्मक वातावरण में विकसित होता है। एंड ट्रेंड इन सर्टन वेज बाई फिगर्स ऑफ अथॉरिटी, और प्रशासनिक कार्यों में उसको ट्रेनिंग मिलती है। आई इनहेरिटेड ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन फ्रॉम माई फादर। एपीजे अब्दुल कलाम जी कहते हैं कि मुझे ईमानदारी और स्व अनुशासन का पाठ मेरे पिता से मिला था। फ्रॉम माई मदर आई इनहेरिटेड फेथ इन गुडनेस। मेरी माँ से मुझे अच्छाई एंड डीप काइंडनेस, दयालुता। एंड सो डिड माई 3 ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। मेरे 3 भाइयों और बहनों को भी ये गुण प्राप्त हुए थे। आई हैड 3 क्लोज फ्रेंड्स इन माई चाइल्डहुड। बचपन में मेरे 3 बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे, रामानाथ शास्त्री, अरविंदन एंड शिव प्रकाशन। ऑल दीज बॉयज़ वर फ्रॉम ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिलीज़। ये तीनों ही लड़के रूढ़िवादी हिंदू ब्राह्मण परिवार से बिलोंग करते थे। एज चिल्ड्रन, बच्चों के रूप में, नन ऑफ अस एवर फेल्ट एनी डिफरेंसेज अमंगस्ट अवरसेल्व्स। हमने कोई भी आपस में अंतर महसूस नहीं करता था बिकॉज ऑफ आवर रिलीजियस डिफरेंसेज एंड अपब्रिंगिंग। भले ही हमारे अंदर धार्मिक अंतर थे, हमारे पालन पोषण अलग तरीके से होता था। इन फैक्ट अगर बात की जाए रामानाथा शास्त्री की, वॉज द सन ऑफ पक्षी लक्ष्मण शास्त्री। वो लक्ष्मण शास्त्री के बेटे थे। द हाई प्रीस्ट ऑफ द रामेश्वरम टेम्पल, जो रामेश्वरम मंदिर के पुजारी थे। लेटर, इसके बाद ही टुक ओवर द प्रीस्टहुड ऑफ द रामेश्वरम टेम्पल फ्रॉम हिज फादर। अपने पिता से उनको ये चीज़ प्राप्त हुई। अरविंदन वेंट इनटू द बिजनेस ऑफ अरेंजिंग ट्रांसपोर्ट फॉर विजिटिंग पिलग्रिम्स। जो यात्री आते थे घूमने के लिए रामेश्वरम, उनके लिए ट्रांसपोर्ट अरेंज करने का काम अरविंदन का होता था। एंड शिव प्रकाशन बिकेम अ कैटरिंग कॉन्ट्रैक्टर फॉर द साउदर्न रेलवेज। दक्षिण भारत की रेलवेज में अरविंदन शिव प्रकाशन कॉन्ट्रैक्टर के रूप में, ठेकेदार के रूप में फेमस हुए। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये एक पिक्चर बना हुआ है जहाँ पर सभी बच्चे सीताराम विवाह के लिए लेकर जा रहे हैं। यहाँ पर ये हैं एपीजे अब्दुल कलाम। जैसा कि आप देख सकते हो कि जो हिंदू हैं उनके सर पर चोटी है और जो मुस्लिम हैं उनके सिर पर टोपी है। बट बच्चों को इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही उनके माता पिता को पड़ रहा था। ड्यूरिंग द एनुअल श्री सीताराम कल्याणम सेरेमनी, जो वार्षिक श्री सीताराम का कल्याणम सेरेमनी मनाई जाती है, वहाँ पर आवर फैमिली यूज टू अरेंज बोट्स विद अ स्पेशल प्लेटफॉर्म फॉर कैरिंग आइडल्स ऑफ द लॉर्ड राम द टेम्पल टू द मैरिज साइट। ये बता रहे हैं कलाम जी कि हमारे घर वाले, हमारे परिवार के लोग नाव अरेंज करते थे और उसमें एक स्पेशल प्लेटफॉर्म बना होता था जिसमें सीताराम की मूर्तियाँ रखी जाती थी ताकि वो मैरिज साइट पर जा सके। सिचुएटेड इन द मिडिल ऑफ द पॉन्ड कॉल्ड रामा तीर्था विच वॉज नियर अवर हाउस। हमारे घर के पास एक तालाब था जिसका नाम राम तीर्था था। इवेंट्स फ्रॉम द रामायण एंड फ्रॉम द लाइफ ऑफ द प्रोफेट वर द बेड टाइम स्टोरीज माई मदर एंड ग्रैंड मदर वुड टेल द चिल्ड्रन इन अवर फैमिली। हमारे परिवार की माएँ, दादी माएँ हमें रात को सोते समय ये कहानियाँ सुनाया करती थीं, इसलिए मुझे वो कंठस्थ थी। वन डे व्हेन आई वॉज इन द 5th स्टैंडर्ड, जब मैं 5वीं कक्षा में था, वन डे व्हेन आई वॉज इन द 5th स्टैंडर्ड एट द रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल, मैं रामेश्वरम के प्राथमिक विद्यालय में कक्षा 5 में पढ़ता था। और न्यू टीचर, एक नए अध्यापक वहाँ पर आए हुए थे। और
केम टू अवर क्लास, वो हमारी कक्षा में आए। आई यूज टू वियर अ कैप विच मार्क्ड मी एज अ मुस्लिम, मैं एक कैप लगाता था जिससे मैं मुस्लिम लगता था। एंड आई ऑलवेज सेट इन द फ्रंट रो नेक्स्ट टू रामानंद शास्त्री, मैं रामानंद शास्त्री के बगल में बैठता था। हु वोर द सेक्रेट थ्रेड, जो कि जनेऊ पहनता था। द न्यू टीचर कुड नॉट स्टमक अ हिंदू प्रीस्ट सन सिटिंग विद अ मुस्लिम बॉय, नए अध्यापक को ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ, उनका पेट दुख गया कि एक हिंदू लड़का एक मुस्लिम लड़के के साथ बैठा हुआ है। इन अकॉर्डेंस विद आवर सोशल रैंकिंग एज अ न्यू टीचर साइट, जैसा कि नए टीचर ने हमको देखा सामाजिक भेदभाव से। आई वॉज आस्क्ड टू गो, मुझे कहा कि आप बाहर जाओ। एंड सिट ऑन द बैक बेंच पे बैठो। आई फेल्ट वेरी सैड, मैं बहुत दुखी हुआ। एंड सो डिड रामानंद शास्त्री भी बहुत ज़्यादा दुखी हुआ। ही लुक्ड अटरली डाउन कास्ट एज आई शिफ्टेड टू माई सीट इन द लास्ट रो, जब मैं पीछे की सीट पे जा रहा था वो नीचे देख रहा था। द इमेज ऑफ हिम वीपिंग, उसका रोता हुआ चेहरा। व्हेन आई शिफ्टेड टू द लास्ट रो, पीछे वाली रो पे पर जाते हुए। लेफ्ट लास्टिंग इम्प्रेशन ऑन मी, वो मेरे ऊपर एक बहुत ही जिसने मेरे ऊपर एक ऐसा प्रभाव डाला जो मेरे जीवन में अंतिम समय तक मेरे साथ रहेगा। मैं कभी नहीं भूल पाऊँगा उसका फेस। ऐसा होता है ना बच्चों, आप जब साथ में बैठते हो, आपके साथ फ्रेंड्स होते हैं और कभी आपसे टीचर बोल दे कि फ्रेंड के पास से हट जाओ, इधर जाओ, तो कैसा लगता है ना, वैसा ही कुछ हुआ। आफ्टर स्कूल, जब स्कूल ख़त्म हुआ, वी वेंट होम, हम घर गए। एंड टोल्ड अवर रिस्पेक्टिव पेरेंट्स अबाउट द इंसिडेंट, इस घटना के बारे में हमने अपने सम्मानित माता पिता से बात की। लक्ष्मण शास्त्री सम्मन द टीचर, लक्ष्मण शास्त्री यानी कि जो रामेश्वरम मंदिर के पुजारी थे, उन्होंने टीचर को बुलाया हमारी उपस्थिति में। टोल्ड द टीचर, उन्होंने टीचर से कहा दैट ही शुड नॉट स्प्रेड द पॉइजन ऑफ सोशल इनइक्वलिटी एंड कम्युनल इंटॉलरेंस इन द माइंड्स ऑफ इनोसेंट चिल्ड्रन, इन निर्दोष बच्चों के मन में ये सामाजिकता, असमाज का जो जातिवाद है, ये सब मत भरिए, ये संप्रदायवाद है। ही ब्लंटली आज द टीचर टू आइदर अपोलोजाइज और क्विट द स्कूल एंड द आइलैंड, उन्होंने कहा आप तुरंत क्षमा मांगिए या फिर स्कूल छोड़िए और यहाँ से चले जाइए। नॉट ओनली डिड द टीचर रिग्रेट हिज बिहेवियर, न केवल टीचर को अपने व्यवहार पर पछतावा हुआ, बट द स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कन्विक्शन लक्ष्मण शास्त्री कन्वेड अल्टीमेटली रिफॉर्म दिस यंग टीचर, बल्कि इस मजबूत जो कदम उठाया गया, जो ये स्टेप उठाया गया लक्ष्मण शास्त्री द्वारा, उससे उस यंग टीचर के अंदर संप्रदायवाद का सुधार भी आ गया। ऑन द होल, अगर पूरी बात की जाए, द स्मॉल सोसाइटी ऑफ रामेश्वरम वॉज वेरी रिजिड इन टर्म्स ऑफ द सेग्रेशन ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स, वहाँ पर सामाजिकता का भाव था और इस प्रकार के असामाजिक तत्व वहाँ पर नहीं थे। हाउएवर माई साइंस टीचर शिव सुब्रमण्य अय्यर, दो एन ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण, बहुत ही रूढ़िवादी परिवार से थे। विद अ वेरी कंजर्वेटिव वाइफ, उनकी पत्नी बहुत ज़्यादा संकीर्णवादी थी। वॉज समथिंग ऑफ अ रिबेल, एक प्रकार से विद्रोही। ही डिड हिज बेस्ट टू ब्रेक सोशल बैरियर सो दैट पीपल फ्रॉम वेरिंग बैकग्राउंड्स, वो चाहते थे कि सामाजिक बंधन टूट जाएं और अलग अलग बैकग्राउंड से आए हुए लोग कुड मिंगल ईजिली, आसानी से आपस में मिल सके। ही यूज टू स्पेंड आवर्स विद मी, वो मेरे साथ घंटों बिताते थे और कहते थे कलाम, आई वॉन्ट यू टू डेवलप सो दैट यू आर ऑन पार विद द हाईली एजुकेटेड पीपल ऑफ द बिग सिटीज़, मैं चाहता हूँ कि तुम बड़े बड़े शहरों के उच्च शिक्षा प्राप्त लोगों के साथ बैठो। वन डे ही इन्वाइटेड मी टू हिज होम फॉर अ मील, एक दिन उन्होंने मुझे घर पर खाने के लिए बुलाया। हिज वाइफ वॉज हॉरीफाइड एट द आइडिया ऑफ अ मुस्लिम बॉय बीइंग इन्वाइटेड टू डाइन इन हर रिचुअली प्योर किचन, उनकी पत्नी तो डर गई कि एक मुस्लिम लड़का आएगा और उनके शुद्ध किचन में खाना खाएगा। शी रिफ्यूज टू सर्व मी इन हर किचन, उन्होंने मना कर दिया कि मुझे किचन में खाना नहीं देंगी। शिव सुब्रमण्य अय्यर वॉज नॉट परटर्ब्ड, बिल्कुल परेशान नहीं हुए, ना ही गुस्सा हुए, बट इंस्टीड सर्व्ड मी विद हिज ओन हैंड्स, उन्होंने अपने हाथों से मुझे खाना परोसा। एंड सैट डाउन बिसाइड मी टू ईट हिज मील, और मुझे खाने के लिए बोला। हिज वाइफ वॉज जस्ट फ्रॉम बिहाइंड द किचन, उनकी पत्नी किचन के पीछे से देख रही थी। आई वंडर्ड वेदर शी हैड ऑब्जर्व एनी डिफरेंस इन द वे, मुझे आश्चर्य हो रहा था कि क्या देख रही हैं वो, कि किस तरीके से मैं खाना खाता हूँ, चावल खाता हूँ, पानी पीता हूँ, या फिर खाना खाने के बाद फर्श को साफ करता हूँ। When I was leaving his house, जब मैं उनका घर छोड़ रहा था, शिव सुब्रमण्य अय्यर इन्वाइटेड मी टू ज्वाइन हिम फॉर डिनर अगेन, उन्होंने कहा कि अगले वीकेंड पे आप फिर से डिनर करने मेरे यहाँ आना। ऑब्जर्विंग माई हेजिटेशन, मेरी हिचकिचाहट को देखते हुए उन्होंने मुझसे कहा अपसेट मत हो, वंस यू डिसाइड टू चेंज द सिस्टम, जब आप चाहते हो कि सिस्टम बदले, सच प्रॉब्लम्स हैव टू बी कन्फ्रंटेड, तो इस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। When I visited his house the next week, जब अगले सप्ताह मैं उनके घर गया, शिवा सुब्रमण्य अय्यर्स वाइफ टुक मी इनसाइड हर किचन, वो मुझे किचन में ले गई एंड सर्व मी फूड विद हर ओन हैंड्स, और अपने हाथों से मुझे खाना परोसा। देन द सेकेंड वर्ल्ड वॉर वॉज ओवर,
द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो चुका था एंड इंडियाज़ फ्रीडम वॉज इमिनेंट। भारत की स्वतंत्रता आ चुकी थी। इंडियंस विल बिल्ड दियर ओन इंडिया डिक्लेयर गांधी जी ने कहा कि भारतीय अपना भारत स्वयं बनाएंगे। द होल कंट्री वॉज फिल्ड विद एन अनप्रेसिडेंटेड ऑप्टिमिज्म। पूरी दुनिया में, पूरे देश में एक अछूत सा आशावाद फैल गया था। आई आस्क्ड माई फादर फॉर परमिशन टू लीव रामेश्वरम। मैंने अपने पापा से परमिशन मांगी कि मुझे रामेश्वरम छोड़कर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जाना है रामानाथपुरम के लिए आगे पढ़ाई करने के लिए। ही टोल्ड मी एज इफ ही थिंकिंग अलाउड। उनकी सोच को उन्होंने जोर से मुझे बताया। अबुल, आई नो यू हैव टू गो अवे टू ग्रो। मैं जानता हूँ कि तुम्हें आगे बढ़ना है। डज द सीगल नॉट फ्लाई अक्रॉस द सन। क्या सीगल आसमान तक उड़ती है, सूरज तक उड़ती है। अलोन एंड विदाउट अ नेस्ट, बिना घोंसले के अकेले। ही कोटेड खलील जिब्रान टू माई हेजिटेंट मदर। मेरी माँ बहुत हिचकिचा रही थी तो मेरी माँ से उन्होंने खलील जिब्रान की एक बहुत ही फेमस लाइन बोली, योर चिल्ड्रन आर नॉट योर चिल्ड्रन। तुम्हारे बच्चे नहीं हैं। दे आर द सन्स एंड डॉटर्स ऑफ लाइफ लॉन्गिंग फॉर इट सेल्फ। वो तुम्हारे जीवन में आए हैं केवल। दे कम थ्रू यू बट नॉट फ्रॉम यू। वो तुमसे होकर आए हैं बट तुम्हारे नहीं हैं। यू मे गिव देम योर लव। तुम उन्हें अपना प्यार दो लेकिन अपने विचार मत दो। फॉर दे हैव दियर ओन थॉट्स। क्योंकि बच्चों के पास अपने विचार भी हैं। ऐसे थे एपीजे अब्दुल कलाम का बचपन और ये एक्सट्रैक्ट विंग्स ऑफ फायर से एक्सट्रैक्टेड है, लिया गया है। तो कैसा लगा आपको ये चैप्टर ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। थैंक यू फॉर योर सपोर्ट।